जोगेश्वरी येथील प्रसिद्ध धार्मिक स्थळ श्री खांडेश्वर महादेव मंदिर इथं श्री खांडेश्वर महादेव चॅरिटेबल ट्रस्टच्या वतीनं रुद्राभिषेक महाप्रसादाचं आयोजन करण्यात आलं होतं याप्रसंगी माजी खासदार संजय निरुपमसह अनेक मान्यवर उपस्थित होते या प्रसंगी जागृती बोलताना श्री खांडेश्वर महादेव चॅरिटेबल ट्रस्टच्या वतीनं श्री खांडेश्वर महादेव मंदिर यांची माहिती देण्यात आली तसंच मंदिराच्या जागेवरून अनेक नागरिक वाद घालत असल्याचं सांगितलं आहे तसंच प्रशासनानं आम्हाला सुरुवातीपासून सहकार्य केलं असतं तर आज आम्हाला ही समस्या निर्माण झाली नसती असंही मत व्यक्त करण्यात आलं या प्रसंगी संस्थेचे पदाधिकारी ब्रिजेश यादव महेंद्र कुमार यादव प्रदीप राधेश्याम यादव सचिन सचिन मामणे धर्मराज जैस्वाल पवन पांडे हे उपस्थित होते जबाबदारीने बोलतोय येणाऱ्या काळामध्ये ह्या ठिकाणी हे जे मंदिर तुम्हाला आज असं दिसते ते मला वाटते तुम्हाला दोन हजार पंचवीसच्या ह्या दिवशी असं नाही दिसणार आम्ही प्रसंगी माझ्या देनी मी होता वेगवेगळ्या प्रयत्न करून इथे पूर्ण दिवाळं वरती चांगलं टेरेस किंवा पत्रे हे टाकून दोन हजार पंचवीस म्हणजे आज श्रावण मासाचा शेवटचा उत्तर भारतीयांचा आहे तर तोपर्यंत तो करण्याचा मी पूर्ण प्रयत्न करणार आणि ती ताकद मला कोण देणार हे खांडेश्वर महादेव देणार आणि इकडचे स्थानिक लोक देणार त्यांच्या जीवावरती आपण सर्व करतो आणि मी माझ्याकडून पूर्ण प्रयत्न करणार या ह्या मंदिरासाठी एवढी तरी मी तुम्हाला नक्कीच कल्पना येते खूप ट्रस्टीचे जे काय आहे त्यावरती ट्रस्टीच्या पुढाकाराने आज इथपर्यंत हा प्रवास आलेला आहे जो प्रवास होता आपल्या संस्थेचा कशा पद्धतीचा होता काय सांगायला हे मला वाटते एकोणीसशे पंच्याण्णव शहाण्णवला ही जागा आम्हाला चाळीस बाय साठ अशी मापून दिलेली आहे या गव्हर्नमेंटकडून म्हणजे माझ्या माहितीप्रमाणे त्याचा तो त्यावेळेचे जे इंजिनियर होते त्याने जे लिहून दिले ते जी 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 पेपर आपल्याकडे आहेत आणि त्या त्यांनी आम्ही हे प्रयत्न करते भारतीताई लवेकर स्थानीय आमदार है मंदिर बढ़ने पूर्ण होता पैंती को स्टे आम को लोग आए आज के दो हजार सत्रह अठारह उन्नीस में और आपका ये बीस में जबकि कोरोना पंज रहा है तो भी हम यहाँ प्रोग्राम किए और आज का दिन ऐसा है कि हमको यहाँ पे पूजा करने में तकलीफ हो रही ऐसा ऐसा वर्ड बोलते हैं महादेव कसम सत्रह साल से से एक अगर बच्चा पैदा हो रहा है घर में उसके कितनी खुशियां मनाई जाती है चंद्र ऊपर वाला अगर चला गया कोई तो गम नहीं अगर सत्रह साल का बच्चा हो गया अगर उसको तकलीफ दी जाए तो हमारे दिल में क्या बीतेगी भगवान का दर्शन हो हमारा तो ये सोसाइटी का वातावरण अच्छा हो लेकिन ये लोग के दिमाग में क्या है मालूम नहीं मंदिर बनने नहीं देना चाहते हैं बहुत सारे तकलीफ देते हैं हम लोग कोई भी कार्यक्रम करते हैं उसमें टांग अड़ाते हैं तो ऐसा करके हर हर समय तकलीफ देते हैं अभी हम लोग ने कांवड़ यात्रा निकाला था बहुत बड़ी कांवड़ यात्रा निकाला था तो उसमें भी कुछ लोग थे जो भी तकलीफ दे रहे थे परेशान कर रहे थे लेकिन पुलिस प्रशासन भी अपना सहयोग करते हैं साथ देते हैं और इसके लिए साथ में जो है कहना चाहेंगे कि आप सब लोग मिल जो है साथ दीजिए और मंदिर अच्छे से अच्छा बने ताकि लोगों को मंदिर से चालीस बाई साठ का मंदिर का स्थान लिख के उनका कर्मचारी लिख के दिया हुआ है वो पेपर हम लोग के पास है और ये सब करते हुए और इसमें जो श्री जो श्री श्री फाउंडेशन महादेव चैरिटेबल ट्रस्ट की तरफ से जो इसके ग्यारह मेंबर हैं महेंद्र कुमार यादव मैं स्वयं हूँ ओम प्रकाश शर्मा जी महेंद्र कुमार महेंद्र यादव सचिन ममाने रा, राज बहादुर यादव लाल साहेब यादव अंकुर यादव प्रदीप यादव और इसी करके इसी करके ग्यारह लोग यहाँ पे ट्रस्टी हैं और सब ट्रस्टियों ने हमने कोशिश किया कि ये मंदिर बन जावे अब बीच में कलेक्टर ने यहाँ पे बाउंड्री मार रहा था तो हम लोग ने आंदोलन करके बीस सुंदू परिषद की तरफ से आंदोलन करके एक जगह सामने जो गेट पे दिख रहा है हमने खुलवाया वहाँ से और हमने बनाने का प्रयास किया और जो हमारे और सभा विधानसभा के आमदार हैं भारती ताई लवेकर जी उन्होंने उनके प्रयास से यहाँ पे नायल तोड़ा भी गया और सीमेंट और सेमेंटर शिंदे जी मुख्यमंत्री बैठे पड़े और उन्हीं के राज में अभी जैसे भाई साहब ने बताया कि त्रिशूल तोड़ रहे नंदी तोड़ रहे तो बाकी सब चीज तो अपडेट उन्हें दे दिया हम अभी आपका ये सवाल था कि प्रशासन हमें क्या सपोर्ट कर रहा है प्रशासन सपोर्ट में बहुत लेट आया शायद पहले आता तो ये नौबत न पड़ती और इतना लेट आया कि हमारा शिव जी का त्रिशूल जिसपे पूरा वर्ल्ड टिका हुआ है डैमेज कर दिया गया, और वो किस विचार में थे किस नशे में थे क्या उनके मन में था क्या था ये हम सबको मालूम तो नहीं पड़ा एक भाई अपने अकेले थे बिचारे उनको गाली भी दिया गया मारने के लिए लोग गए भी तो ये सब थोड़ा उसपे का विचार हम सब ले रहे एफ आई आर नोट डाउन हुई है जागृत महाराष्ट्र न्यूज मुंबई चॅनलला आता आपण ट्विटरवरती देखील फॉलो करू शकता तसेच जागृत महाराष्ट्राच्या वेबसाईटला भेट देण्यासाठी गुगलवर टाईप करा डब्ल्यू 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 डॉट जागृत महाराष्ट्र न्यूज डॉट कॉम तसेच जागृत महाराष्ट्राला ट्विटर इंस्टाग्राम फेसबुक आणि यूट्यूबला फॉलो करा तसेच बातम्यांना लाईक आणि शेअर करायला विसरू नका